हाय फ्रेंड्स। तो जैसे कि आपने अभी वीडियो देखा कि सर्दी खांसी जुकाम अगर लग जाए किसी को तो उसके लिए एक काढ़ा बनाना है और वो बनता कैसे है वो सब प्रोसेस मैंने आपको अभी दिखाया। ठीक है, तो एक काढ़ा बनकर तैयार है। तो ठीक है, इसका आनंद लेते हैं और इसके बारे में और समझते हैं। तो देखिए दोस्तों, सर्दी खांसी और जुकाम एक ऐसी समस्या है जो आपको हर घर में मिल जाएगी। तो होता क्या है कि जिन लोगों की इम्यूनिटी वीक होती है उन लोगों को ये जल्दी समस्या हो जाती है। होती क्यों है? जैसे ही मौसम में कुछ चेंज आएगा तो ये उन लोगों को ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। उन लोगों को सर्दी खांसी हो जाएगी, जुकाम लग जाएगा। और सर्दी खांसी जुकाम बनने का मतलब ये है कि आपकी परेशानी शुरू हो गई है, आपको ये सारा की सारा ब्लॉक हो जाएगा। जैसे ट्रैफिक जाम हो जाता है ना और लोग परेशान हो जाते हैं उससे, उस तरीके से ये पूरा ब्लॉकेज हो जाता है। पूरा नाक के आसपास का एरिया ये ब्लॉक हो जाएगा और चेस्ट में कंजेशन बढ़ जाएगा। सेकंड डे रनिंग नोज, चेस्ट में कंजेशन, बिल्कुल चौक हो जाएगा, गले में दिक्कत होगी। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती है। कहने का मतलब ये है, जैसे ये मौसम बदला, जिनकी इम्यूनिटी वीक है उनके लिए समस्या शुरू। तो घबराने की कोई बात नहीं है, उसी के लिए हमने ये काढ़ा तैयार किया है और आप भी कर सकते हो और इस चीज़ से समस्या से छुटकारा पा सकते हो। तो करना क्या है जी? वैसे मैंने आपको बताया कि इसको करने के लिए आपको अदरक चाहिए, कद्दूकस कर लीजिए इसको, 1 चम्मच जीरा और 10-15 पत्ते तुलसी के। ठीक है, उनको डाल दीजिए, 2-2.5 कप पानी डाल दो और जब पानी उबल करके 1 कप रह जाए लगभग तो उसमें थोड़ा शहद डाल करके और चाय की तरह ले लीजिए। अगर आपको शुगर का प्रॉब्लम है तो चाय उसमें आप शहद मत डालिए और जैसे चाय पीते हैं एज यूजली आप ऐसे इसको पीजिए। दिन में आप इसको 3 बार करिए, आपका जितना ब्लॉकेज है ना बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। जितना भी ये सब भारीपन हो गया ना सर में बहुत ज़्यादा, बिल्कुल शाम तक ओके हो जाएगा। बिल्कुल 3 खुराक में आप 3 बार ये चाय बना लीजिए और इसको पी लीजिए। ठीक है, एक तो ये हो गया। दूसरा, आपको और जल्दी आराम चाहिए तो आप क्या करिए, आप ना अनुलोम विलोम कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। आप इधर से एक नाक से सांस, एक नोस्ट्रिल से सांस खींचनी है, दूसरी से छोड़नी है। दस 15 मिनट कर लीजिए तो आपको और जल्दी आराम मिल जाएगा। अब आप बोलो यार वैसे ही जुकाम लगा हुआ है और ये अनुलोम विलोम और करने को बोला जा रहा है, दिक्कत की बात तो है, बट करेंगे तो आपको ना आराम जल्दी मिल जाएगा, ये गारंटी है। ठीक है, अब आपके साथ ना एक समस्या और आ सकती है कि आपके पास तुलसी के पत्ते नहीं है। तो क्या किया जाए? तो उस केस में मेरे पास एक सॉल्यूशन है, तुलसी का ही। तुलसी का अल्टरनेट हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये पतंजलि का आता है तुलसी ड्रॉप्स। ठीक है, ये पतंजलि का तुलसी ड्रॉप्स है, इसको आप ले आए और इसमें से जब आपका ये काढ़ा बन जाए ना अदरक का और जीरे का, तो इसमें 2-3 ड्रॉप डालिए और ये तैयार आपका तुलसी का अल्टरनेटिव है। इसको पीजिए और बिंदास जिए। तो एक नया फ्रेंड बनाइए, अदरक, जीरा और तुलसी, और आपको मुक्ति मिलेगी सर्दी खांसी और जुकाम। नुस्खा है ये, आजमाया हुआ, 100% इफेक्टिव है और सबसे मजे की बात नहीं, देसी जुगाड़ है जो कारगर भी होगा और इफेक्टिव भी होगा। तो दोस्तों
परेशान होने की कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको नए नए दोस्तों से मिलाता रहूँगा। Let it go, make my body go, make our bodies higher and higher.